الرحمن الرحيم. إلهي عظوما البلاء وباريها الخفاء وانكشف الغتاء وانقطع الوجاء وزقت العرض ومنعت السماء وأنتم مستعان وعليك مشتقى وعليك معول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وعلى محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بهم فرج أجل قريبا كلمهم بصري أول هو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اخفياني في النار كما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولاي يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 أسعت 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 العجل العجل يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك ونستعينك يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا عالم السر والهمم يا خالق اللوح والقلم يا رب البيت والحرم. الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي التجلي التام والمجلى الأتم ملك الهدوس السلطان القدم أبي الأقول والنفوس والبشر وهو علة الإلل أبي القاسم محمد. اللهم صل على وعلى ابن عمه ووارث علمه وخليفته سيد الأولياء والوصيين علي ابن أبي طالب أمير المؤمنين. اللهم صل على محمد وعلى السيدة المعصومة الجليلة التي هي جوهرة القدس من الكنز الخفي بدت فابدت تاليات الأحرف أم أئمة الغر بل أم أبيها سيما بقية الله العظم في الأرضين روح له الفدا وارواح العالمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صلوات ورحمة الله صلى على محمد وآل محمد وجل فعلي. یہ کائنات کے خداوند عظیم کی طرف سے وہ ایام عظیم ترین ایام ہیں جو گزر رہے ہیں کہ جن میں خداوند عظیم نے اس امت کے اوپر انسانیت کے اوپر کائنات کے اوپر یہ احسان فرمایا اور ان ہستیوں کو ہمارے لیے امام و ہادی قرار دیا ہے. یہ اس لحاظ سے بے نظیر ایام ہے. 18 ذی‌الحج اور پھر 24 ذی‌الحج یہ بے نظیر ایام ہے اس کائنات میں ایام اللہ کے لحاظ سے. یہی وجہ ہے کہ 18 ذی‌الحج کو عید اللہ الاکبر کہا گیا ہے. خدا کی عظیم ترین عید ہے یہ دن, چونکہ ایک ایسا احسان ہے خداوند عظیم کا انسانیت اور کائنات کے اوپر کہ جس کا شکرانہ جتنا بھی ادا کرنا چاہے ممکن نہیں ہے ہمارے لیے. اس لحاظ سے ہم ان ایام کی مناسبت سے اپنے مولا و آقا حضرت امام زمان روح الفدا اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج یہ دو جو ایام ہیں بالکل جو دنوں کا فاصلہ ہے اتنا ہی دنوں کا فاصلہ ہے ان دونوں دنوں میں غدیر میں اور مباہلہ میں.
जो दिनों का ये फासला है इतना ही हकीकत के लिहाज से भी फासला है, यानी दोनों ये वाकयात दसवीं हिजरी में अंजाम पाए, गदीर दसवीं हिजरी में और मुबाहला भी दसवीं हिजरी में। तमाम बड़े बड़े मुहद्दिसीन मुअर्रिखीन सब ने यही लिखा है कि ये दसवीं हिजरी में अंजाम पाया है। इसका मतलब है कि पाक पैगंबर वापस पहुंचे, जब तशरीफ लाए तो तकरीबन ये वफद जो है नसारा का आ चुका था, और फिर उसके बाद ये सारी गुफ्तगू हुई। लिहाजा मुबाहला और गदीर दोनों मिला ही करके देखने चाहिए, चूंकि दोनों में खुदा बंदे अजीम ने बाद अज़ पैगंबर इस दीन का मुहाफिज कौन होना है, लोगों का हादी और रहबर और इमाम किसको बनना है, ये दोनों दिन इसी लिहाज से मुख्तस करार दिए गए हैं। और दोनों आयतें सूरह मायदा में मौजूद हैं, और सूरह मायदा ही वो सूरह है जो आखिरी सूरह पैगंबर पे नाज़िल हुआ है। लिहाजा और एक और जो बात है खुसूसियत की कि किसी नबी के दौर में ऐसा खुदावंद अजीम ने नहीं किया है। ये तारीख नबुव्वत 6000 साल तारीख नबुव्वत है, किसी नबी के जानशीन के लिए इस तरह से खुदा ने इंतमाम नहीं किया। लिहाजा ये दोनों वाकये बेनजीर हैं, नबुव्वत की तारीख में इसकी कोई नजीर नहीं मिलती है कि पाक पैगंबर की जानशीनी का ऐलान होना है तो जैसे बेमिसल नबुव्वत और रिसालत पैगंबर थी वैसी ही बेमिसल विलायत अली करार दी है खुदा, और ऐलान करने के लिए बाकायदा तौर पर पाक पैगंबर को हुक्म दिया गया। जबराइल नाजिल हुए मदीना में, या रसूल अल्लाह आपकी जिंदगी आखिर को पहुंच रही है, आपने फरीजे लोगों को पहुंचाए हैं, तो जैसे आपने बाकी फराइज पहुंचाए हैं इसी तरह आखिरी फरीजा जो विलायत है ये भी आप उनको पहुंचाइए, लेकिन इसको पहुंचाने के लिए आपको एहतमाम करना पड़ेगा। जैसे साबिका फराइज आपने बयान किए हैं वैसा नहीं होगा, मस्जिद में बैठे हैं, तशरीफ फरमा है, हुक्म नाजिल हुआ, वहीं पे असहाब को बयान कर दिया, ये हुक्म नाजिल हो गया, नमाज आ गई, रोजा आ गया, जकात हो गई, ये हुक्म आप बयान करते रहे, लेकिन ये जो विलायत का फरीजा है ना या रसूल अल्लाह, ये इस तरह बयान नहीं करना है, इसके लिए आपको खास एहतमाम करना पड़ेगा। और खुदा ने कुरान करीम में बड़ी वाज़े आयात, ये जो सूरह मायदा है ना, चूंकि जिंदगी पैगंबर के आखिरी अय्याम में नाजिल हुआ है, इसके बाद हुजूर पाक 82 दिन या 83 दिन दुनिया में तशरीफ फरमा रहे हैं, उलमा ने इस एक दिन के हवाले से वो चांद के अय्याम की मुनासबत से थोड़ा सा इख्तिलाफ हुआ कि 82 दिन या 83 दिन हुजूर पाक के इस वाक्या के बाद गदीर के बाद जिंदा रहे हो, लिहाजा जिब्राइल ने आकर के कहा कि या रसूलल्लाह खुदा फरमा रहा है आपकी जिंदगी आखिर को पहुंच रही है, लिहाजा आप तैयार हो जाइए, हज पे जाएं, एक तो लोगों को हज की तालीम दें और दूसरा फरीज़ा विलायत को बयान करें लोगों के लिए। तो ये तब से जो 10 हिजरी में पाक पैगंबर ने बाकायदा तौर पे आमादगी के साथ, और कितनी आयात हैं जो सिर्फ इसी मसाला के बारे में कोशिश की गई है, पाक पैगंबर की जिंदगी के जो आखिरी अय्याम है उनके बारे में तफसीलात ना आने पाए तारीख में भी और हदीस में भी। 82 दिन पाक पैगंबर जिंदा रहते हैं वापस आने के बाद, आपको इन 82 दिनों के हवाले से कोई अहम मामला जो है वो नजर नहीं आएगा, पाक पैगंबर आखिर हयात है, तैयबा है, हदीसें भी बयान करते हैं तो कहते हैं जब वसीयत करने लगते हैं तो रावी कह देता है कि तीसरी पत्नी कौन सी वसीयत की थी वो मुझे याद नहीं रही है। यानी ये हाल हुआ है, गदीर में पाक पैगंबर खुतबा देते हैं लेकिन मुहद्दिसीन उस खुतबे को नकल नहीं करते, कहते हैं कि खुतबा दिया है, हत्ता सही मुस्लिम में मौजूद है कि पाक पैगंबर ने गदीर कौम पे खुतबा दिया है, खुतबा जिक्र नहीं करते। पाक पैगंबर की जिंदगी का आखिरी खुतबा हो और उसे मुसलमान तवज्जो से न सुने या उसे दूसरों के लिए नकल न करें, यह कितना बड़ा जुल्म है रिसालत और नबुव्वत पे कि वो हस्ती जो मुअल्लिम कायनात है, मुअल्लिम इंसानियत है, मुरब्बी इंसानियत है, वो जिंदगी का एक आखिरी खुतबा दे रहे हैं और कहते हैं कि जकर अल्लाह वह हमद अल्लाह, पाक पैगंबर ने जिक्र खुदा किया, हमदो सना की, वाजा और वाजो नसीहत की, बस इतना ही, इससे ज्यादा नहीं। मुस्लिम में सही मुस्लिम कहता है कि पाक पैगंबर ने गदीर कुम पे खुतबा दिया था, जिक्र खुदा किया था और फिर ये हदीस फरमाई, फिर हदीस सकलैन को नकल कर देते हैं, नितारिकुम फीकुम सकलैन,
ये मुस्लिम वाले ने बाहर कैफ थोड़ा सा एहसान किया कि ये हिस्सा जो खुतबे का है हदीस सकलैन की शक्ल में उसे नकल कर दिया। सुनन अबी दाऊद वाला क्या करता है कि पाक पैगंबर ने खुतबा दिया गदीर खुम पे, वाज़ो नसीहत की वकाला अम्मा बात हो। आप जानते हैं कि अम्मा बात हो कहने के बाद असल बात जो है वो कही जाती है, वो अम्मा बात हो कहकर के बात खत्म कर देता है, कुछ भी नहीं आगे कहता कि पैगंबर ने अम्मा बात हो क्यों कहा। अम्मा बात हो एक बात कहने के लिए होती है कि मैंने हमदो सना कर ली, अब मैं आपको अपनी असल बात सुनाता हूं जो कहना चाहता हूं। अम्मा बात हो कहकर के सुनन अबी दाऊद ने खत्म कर दिया, है ही नहीं। तो ये मुहद्दिसीन ने किया है पैगंबर अकरम के साथ, वजह क्या है क्यों मुहद्दिसीन? एक मुहद्दिस है कि जिसने किसी हद तक खुतबे को नकल किया है, मौजम कबीर तबरानी, अबुल कासिम तबरानी ने तकरीबन 150 सफ़े के लगभग खुतबा गदीर को जिक्र किया है, तो लिहाजा कोई इनकार नहीं कर सकता गदीर खुम का। ये दोनों वाकयात इस तरह के आ गए, ये खुदा का एजाज है कि ये दोनों वाकयात इस तरह बयान हुए कि कोई भी इनकार नहीं कर सकता इसे। तो जी है करेंगे, लेकिन इब्ने तैमिया जैसे फर्द ने भी इनकार नहीं कर सका। मुबाहला में कहता है कि यही हस्तियां गई थी, मुबाहला में और कोई भी नहीं गया था, ये इब्ने तैमिया भी कबूल करता है, लेकिन कहता है इसमें कोई फजीलत की बात नहीं। ये मुबाहले में होता है, लोग ले जाते हैं अपने रिश्तेदारों को, इसमें कोई फजीलत की बात नहीं है, लेकिन चूंकि वो तो बूस था मौला अमीर का, कहता है फजीलत की कोई बात नहीं है। लेकिन आगे सवाल का एक जवाब देने की कोशिश करता है कि अब्बास को नहीं ले गए, अब्बास चचा पाक पैगंबर के, बुजुर्ग बनी हाशिम के, कहते हैं उस वैसे तो लोग रिश्तेदारों को ले जाते हैं करीबियों को, तो अब्बास तो बहुत करीबी थे, उसे क्यों नहीं ले गए? तो जवाब देता है इसलिए कि अब्बास की मंजिलत इतनी बुलंद नहीं थी कि मोबाइल में शरीक हो पाते। यानी उधर कह रहा है कि इसमें कोई फजीलत नहीं है, रिश्तेदारों को ले जाते हैं, लेकिन इधर कहता है कि अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब को क्यों नहीं ले गए? इसलिए कि उनका मकाम इतना बुलंद नहीं था कि मुबाहले में शरीक हो पाता। तो खुदावंद, ये दो वाक्यात इस अंदाज में खुदा ने ये बयान करवाए हैं कि इनका कोई इनकार नहीं कर सकता, ना गदीर का कोई इनकार कर सकता है, ना मुबाहले का कोई इनकार कर सकता है। फजीलतें बनाने की कोशिश की जाती है। मौला अमीर सिद्दीक हैं, पाक पैगंबर ने फरमाया या अली अंत सिद्दीक हाज़िहिल उम्मा, आप सिद्दीक हैं। हदीस मोतबर है, अहमद हम्बल ने मुसनद में नकल की है, अपने माजा ने नकल की है, मुसन्नफ इब्ने अभी शैबा वगैरह में मौजूद है, हदीस मौजूद। पाक पैगंबर ने फरमाया, मौला अली खुद रिवायत करते हैं कि अना सिद्दीकुल अकबर, मैं सिद्दीक अकबर। कभी फरमाया कि चार हस्तियां सिद्दीक गुजरी है, अली तू सबसे अफजल सिद्दीक है, ये रिवायत। लेकिन उसके मुकाबल में फौरन रिवायत बना ली गई, अखी अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, अली अगर मोहम्मद का कोई भाई है इस दुनिया में और आखरत में, सिर्फ अली इब्न अबी तालिब। हदीस बयान की, लेकिन उधर से हदीस आ गई कि नहीं, अगर मैं किसी को अखी अपना भाई बनाता तो फुला को बना लेता, सिद्दीक होता तो फुला होता। ये सारी हदीसें बना ली गई फजाइल अमीरुल मोमिनीन के मुकाबिल में, हत्ता काबा में विलादत के लिहाज से, काबा में मौला अली की विलादत हुई है, वो तशरीफ लाए हैं। हकीम इब्न हुज़ाम को फौरन कहा गया कि नहीं, वो हकीम जो है वो पैदा हुआ था, अली तो पैदा नहीं हुए थे। इस तरह से जो बहुत ही ज्यादा मरकजी और असासी हैसियत रखते हैं रिसालत पैगंबर में, ये इस तरह से बयान हुए हैं कि कोई भी इनका इनकार नहीं कर सकता है। यही वजह है कि दोनों को मोतबर तरीन हदीस की किताबों में जिक्र किया गया। पाक पैगंबर की जिंदगी आखिर हो गई, जिब्राइल का कह दिया, पैगाम आ गया, रसूल खुदा ने भी ऐलान कर दिया, जाओ पैगाम पहुंचाओ, कासिद भेज दिए, मदीना से बाहर अतराफ में जाओ ऐलान करो। रसूल खुदा जिंदगी का आखिरी हज करने वाले हैं, सब लोग हुजूर के साथ शामिल हो जाए हज में, ये बाकायदा ऐलान हो जाते हैं। लोग जमा होना मदीना में शुरू, खुसूसन साचू के ये ऐलान किया जा रहा था कि ये जिंदगी पैगंबर का आखिरी हज है। इस ऐलान की वजह से भी लोग बहुत जौक दर जौक आए और 70,000 अफराद पाक पैगंबर के साथ मदीना से निकलते हैं और फिर रास्ते में मुख्तलिफ कबाइल के लोग जमा होते गए, 1,24,000 अफराद मक्का में दाखिल होते हैं हुजूर के साथ। इतना बड़ा काफिला तारीख इंसानियत में नहीं देखा गया इकट्ठा इस तरह से चलता हुआ, आज तक ऐसा नहीं हो सका जैसा
ये वाकया हुआ है। 124,000 अफराद पाक पैगंबर की एक एक मंजिल की पूरी तफसील मौजूद है कि मदीना से कब निकले, 25 ज़िलक़ादा को निकले, आए मस्जिद शजरा पर, पहली रात यही मस्जिद शजरा पर रुक गए, चूंकि मोहम्मद बिन अबी बकर की विलादत यहीं पे हो गई। इस जम में ये इसको ये शरफ हासिल था इस इज्तिमा को कि आले मोहम्मद सब के सब मौजूद थे, अजवाज पैगंबर सब मौजूद थे, मुहाजिर और अंसार सब मौजूद थे। लिहाजा ये काफिला 10 दिन मुसलसल 25 को चल करके 5 ज़िलहिज को पाक पैगंबर मक्का पहुंचते हैं। मौला अमीर तो पहले से यमन में थे, लिहाजा पाक पैगंबर ने खत लिख दिया था मौला अली को, अली मैं हज पे जा रहा हूं, मेरे साथ सब होंगे, आप भी मक्का में मेरे साथ हज में शामिल हो जाएंगे। और फिर देखो खुदाबंद अजीम ने कैसा बंदोबस्त किया है कि मक्का से एक मंजिल पहले पाक पैगंबर तशरीफ फरमा थे कि मौला अली भी यमन वालों को साथ लेकर के पहुंच जाते हैं, लिहाजा मक्का में इकट्ठे दाखिल होते हैं पैगंबर अकरम और मौला अमीर। तो 12,000 अफराद मौला अली यमन से अपने हाजी साथ लाए थे और पैगंबर 124,000 थे, और हज जो है वो 9 को एराम बांध करके अराफात मिना। और अजीब बात है, इस सफर में पाक पैगंबर ने जो खुतबात दिए हैं वो सब के सब तारीख ने नकल किए। मक्का में खुतबा दिया मशहूर है, उसको जिक्र किया जाता है, अराफात में खुतबा दिया, मिना में 2 खुतबे दिए, एक मस्जिद खैफ से बाहर दिया, एक मस्जिद खैफ के अंदर दिया। इन खुतबों में पाक पैगंबर मुसलसल हदीस सकलैन को बयान कर रहे हैं। और एक सहाबी था रबिया नाम का, उसकी आवाज बहुत बुलंद थी, उसे अपने नागा के नीचे साथ खड़ा करते थे और खुद खुतबा देते हुए फरमाते थे कि जो जुमला मैं कह रहा हूं ना तू बुलंद आवाज से उसे कहते जाना। तो वो मुसलसल हदीस सकलैन को अरफात में बयान किया, खैफ के बाहर बयान किया, मस्जिद खैफ के अंदर तशरीफ ले गए, वहां खुतबा दिया, वहां पे बयान किया। जब मक्का 13 ज़िलहिज को हज मुकम्मल करके वापस आते हैं, जिब्राइल नाजिल होते हैं, या रसूल अल्लाह खुदाबंद इरशाद फरमाता है कि आपकी जिंदगी आखिर को पहुंच रही है, लिहाजा मवारी से नबुव्वत जितनी भी अमानते हैं नबियों की सबकी सब अली के हवाले कर दीजिए। लिहाजा ये रात जो मक्का में थे, इस रात में पूरी रात पैगंबर मौला अली से सरगोशी में वो सारे असरार जो नबुव्वत और रिसालत के सबके सब अली के हवाले कर दीजिए। और फिर खुदा का हुक्म आया कि आप बस मक्का में रुक नहीं सकते, आप तशरीफ ले जाइए, जहां पर ऐलान करना है वहां पर पहुंचे। पाक पैगंबर की तरफ से ऐलान हो जाता है कि कल सब लोग मेरे साथ जाएंगे, कोई शख्स भी मक्का में नहीं रहेगा सिवाय मरीजों के और माजूर जो लोग हैं, सिवाय उनके कोई शख्स मक्का में नहीं रहेगा, सब मेरे साथ निकलेंगे। अब वो पाक पैगंबर मक्का को छोड़ चुके थे, हिजरत कर गए थे, उनका आबाई शहर था। कितना दिल होगा लोगों का जो वहां के रहने वाले थे कि पाक पैगंबर हमारे पास कुछ दिन तो रुके, क्योंकि हिजरत के बाद तो आए नहीं थे पैगंबर अकरम मक्का, आए कुछ दिन रुके हमारे पास ताकि हम भी पाक पैगंबर से दूबदू सवाल और जवाब कर सके दीन के मामले में। लेकिन खुदा का हुक्म आ गया कि नहीं मेरे नबी, आप मक्का में नहीं रुक सकते हैं, कल सुबह कूच करना है आपको। यही वजह है कि 14 ज़िलहिज को यह ऐलान हो गया कि मैं कूच कर रहा हूं मक्का से, सब लोग मेरे साथ शामिल रहेंगे। 14 ज़िलहिज को मक्का से निकलते हैं, 5 मंजिलें हैं रास्ते में, एक एक रात रुकते हुए 18 ज़िलहिज की सुबह को उस जगह पहुंच जाते हैं जो जोफा से पहले एक रास्ता है, 3 मील जोफा से पहले जब पहुंच गए, काफिला इतना लंबा था कि लोग जोफा तक पहुंच चुके थे और बहुत पीछे तक लोग आ रहे थे, जो 140,000 अफराद इकट्ठे चल रहे हैं, तकबीर की आवाजें बुलंद करते जा रहे हैं, वो मंजर ही अजीब हो। लिहाजा ऐलान फरमाया कि सब लोग रुक जाए, जो आगे चले गए उनसे भी कहें वापस आएंगे, पीछे वाले भी हमारे साथ मुलहक रहेंगे। वहां से रास्ता छोड़ करके दाएं तरफ एक वादी है, उसमें उतरते हैं तो सामने वो मैदान गदीर था जो खुदा ने करार दिया था ऐलान अमीरुल मोमिनीन के लिए। वहां उस वादी में पहुंचे, 5 दरख्त बीच वादी के दरमियान में समर के दरख्त, एक शाखदार दरख्त अरब में होता है, जैसे हमारे यहाँ ये कीकर होते हैं, इसी तरह का एक खारदार अरब में दरख्त होता है, बहुत फैलाव वाला दरख्त होता है।
पांच दरख्त एक ही लाइन में मौजूद हैं, बाकी कोई साया नहीं है पूरे सहारा में। पाक पैगंबर ने फरमाया ये दरख्तों वाली जगह छोड़ दो और बाकी अपने खेमे लगाना शुरू कर दो। ये वो गदीर खुम है कि जो कि पानी सैलाब आते थे मशरक से मगरब की तरफ जोफा की तरफ, पानी गढ़ों में रुक जाता था, गढ़े कुओं की शक्ल में बनाए गए थे, हौज बनाए गए थे, फिर सारा साल अरब यही पानी इस्तेमाल करता था। हर कुएं का अपना एक नाम था, इस कुएं का नाम गदीर खुम था जहां पे ये कयाम किया पाक पैगंबर ने, और फरमाया कि ये बीच वाली जगह छोड़ दो और बाकी अपने खेमे लगा लो, यहाँ पे हमें ठहरना है। ऐलान हो गया ये 18 जिलहिज्जा को जोहर से एक घंटा पहले की बात, जब गदीर में पहुंचे गदीर होम में। और फिर पैगंबर अकरम ने अपने चार खास असहाब को सलमान अबू जर मिकदाद और अम्मार को हुक्म दिया कि ये दरख्तों के नीचे जो जगह है इसे साफ करें और यहाँ पे एक मिंबर भी तैयार कर दें। इन चारों असहाब ने जगह को साफ किया, जो शाखें झुकी हुई थी उन्हें काटा, कांटों को साफ किया, ऊपर एक कपड़ा डाला, दो दरख्तों के साहिबान बन गया और उसके बाद मिंबर तैयार करना शुरू किया। नीचे से पत्थर जोड़ते हैं, जब थोड़ी बुलंदी पे पहुंचे उसके बाद ऊंटों के पलानों को जोड़ करके एक मिंबर तैयार कर दिया। उधर जोर की अजान का वक्त हुआ, पाक पैगंबर नमाज के लिए तशरीफ लाए, नमाज कसर थी पाक पैगंबर की, सब की कसर नमाज थी, लिहाजा पाक पैगंबर ने दो रकअत नमाज जोर पढ़ाई और सीधा मिंबर के ऊपर तशरीफ ले और अली से फरमाया अली आप भी ऊपर आ जाओ। मौला अली भी पैगंबर अकरम के साथ एक जीना नीचे जाकर के पाक पैगंबर के दाएं तरफ अली खड़े हो गए। पाक पैगंबर ने अपना दाया हाथ अली के कंधे पे रखा और खुतबे को शुरू किया। ये खुतबे गदीर है कि जिसको मुहद्दिसीन ने नकल करना मुनासिब नहीं समझा। सही मुस्लिम में क्या फरमाते हैं, सही मुस्लिम में जनाब मुस्लिम कहते हैं कि कामा फीना काम रसूलुल्लाह फीना यौमन खतीबन, एक दिन पाक पैगंबर ने कयाम फरमाया हमारे दरमियान में खुतबा देने की खातिर। जगह कौन सी थी, बेमा इन युद अखुमन, उस पानी पे जो खुम के नाम से मारूफ था। ये लफ्ज है सही मुस्लिम के कि पाक पैगंबर ने वापसी पर गदीर खुम पे ये खुतबा इरशाद फरमाया। कहते हैं वज़ाकरा हमद अल्लाह वज़ाकरा वज़ा, पैगंबर ने हमदो सना की, जिक्र खुदा किया, वाज नसीहत की और उसके बाद ये हदीस इरशाद फरमाई नितारे कुल्फी को मुस्तकलैन। ये तो हदीस है, ये जो जुमला मौला अमीर के हवाले से है ये एक जुमला है पूरे खुतबे का जो पैगंबर अकरम ने वहाँ पर इरशाद फरमाया। लिहाजा मुहद्दिसीन ने इस खुतबे को नकल करना मुनासिब नहीं समझा। वजह इसकी क्या, ये एक घंटा पाक पैगंबर ने खुतबा इरशाद और खुतबा चूंकि इख्तिसास रखता था एक खास मकसद के लिए, लिहाजा इस खुतबे में 40 मरतबा अली का नाम लेकर फजाइल अली जिक्र किया। ऐसे कंधे पे हाथ रखा हुआ था, फरमाते थे कि ये देख रहे हो जो हस्ती मेरे साथ खड़ी है, ये वो है जो अव्वलुल इस्लाम है, ये सबसे पहला है जिसने मेरी तस्दीक दी है, ये है जो इस्लाम को मजबूत करने वाला है, ये है जो कुरान को बयान करने वाला है, ये है जो अम्र नाही को बयान करने वाला है। ये खुतबा हजरत बयान कर रहे हैं। खुतबा की हैं 11 फसलें। पहली फसल पाक पैगंबर खुदा की हमदो सना में बहुत मुफसल और खूबसूरत हमदो सना अगर देखनी हो इस खुतबा में जो पाक पैगंबर ने इरशाद फरमाई है खुदा बंदे अजीम की, तो लगभग 1.5 से 2 सफ़े जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमद खुदा है, सना खुदा है, सिफात खुदा पाक पैगंबर जिक्र कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अला फी तवक्कुतिही व तना फी तवर्रुदिही, हमद है उस खुदा की जो अपनी वहदत में सबसे बुलंद है और जो अपनी तन्हाई में सबके करीब है। शुरू देखें आप खुदावंद अज़ीम की किस अंदाज में पैगंबर अकरम ने, अगर मारिफत खुदा चाहते हैं तो इन सिफात को जरूर पढ़ना चाहिए जो पैगंबर ने खुदा के हवाले से जिक्र की है। ये कहने के बाद दूसरा हिस्सा खुतबे का शुरू करते हैं, फरमाते हैं कि इन्नी उक्र लहू बिल रुबूबियत व उक्र वाला नफसी बिल उबूदियत, मैं खुदावंद अज़ीम की रुबूबियत का इकरार करता हूँ और अपनी ज़ात के लिए उसकी उबूदियत का एतराफ़ करता हूँ। उसने मुझे हुक्म दिए मैंने पहुँचाया, अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कहा, जो उसने फरमाया वो आप तक पहुंचाया, उसने मुझे ये इरशाद फरमाया है अली के बारे में, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालता वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास इन्नल्लाहा ला यहदिल कौमल काफिरीन।
یہ آیت خدا نے مجھ پہ نازل فرمائی ہے. فرماتے ہیں کہ میں تمہیں بتاتا ہوں سبب وہ. اس آیت کا سبب میں تمہیں بتاتا ہوں. پاک پیغمبر فرمانے لگ گئے کہ کس طرح سے جبرائیل تین مرتبہ مجھ پہ نازل ہوئے. کہا کہ خدا فرما رہا ہے کہ علی کی ولایت کا اعلان کرے. پاک پیغمبر کہتے ہیں کہ میں نے جبرائیل سے کہا خدا سے عرض کرے کہ میرے اصحاب میں منافقین کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. انی اخاف ہوں, مجھے خوف ہے کہ وہ مجھے جھوٹا قرار دیں گے, تکذیب کریں گے, کہیں گے کہ تم نے اپنے چچا کے بیٹے کو ہمارے اوپر اور کہا بھی تھا, ایک شخص نے کہہ بھی دیا تھا کہ چچا کے بیٹے کو آپ نے ہمارے اوپر مسلط کیا ہے, یہ حکم خدا ہے یا آپ نے کہا ہے؟ باقاعدہ کہا گیا پاک پیغمبر کو. لہذا پاک پیغمبر نے خدا سے یہ عرض کیا, بارے الہ تکذیب کریں گے, بولنے نہیں دیں گے, اس لیے کہ پاک پیغمبر نے پہلے دو تین جگہوں پہ یہ حدیث بیان کی تھی لوگوں کو, جو صحاح ستہ کی ہر کتاب میں موجود ہے. لا یزال الدین قائماً الا اثنا عشر خلیفتاً, یہ دین ہمیشہ مضبوط رہے گا 12 خلیفے جب تک اس میں موجود رہیں گے. یہ حدیث پاک پیغمبر نے بیان کی. اب راوی خود کہتا ہے کہ یہ حدیث جب یہاں تک پہنچے نا پیغمبر اکرم, اصحاب میں ایک شور مچ گیا. کانو یقومون و یجلسون, اٹھتے تھے بیٹھتے تھے, چیخے مارنے لگ گئے. پیغمبر کی آواز میں نہ سن سکا, آواز دب گئی پیغمبر اکرم کی. میرا باپ جو نزدیک بیٹھا ہوا تھا پیغمبر کے, میں نے اس سے بعد میں پوچھا کہ پیغمبر نے اگلا جملہ کیا کہا تھا, میں نہیں سن سکا, وہ شور اتنا ہو گیا تھا. کہا کہ پیغمبر نے فرمایا کلہم من قریش, یہ 12 کے 12 خلیفے قریش سے ہوں گے. یہ کئی جگہوں پہ ہو چکا ہے, مدینہ مسجد میں اعلان فرمایا, یہ حدیث ارشاد فرمائی, یہی ہوا. بعد میں مکہ میں ارشاد فرمائی حدیث, تب بھی یہی ہوا. یعنی جہاں جہاں بھی پیغمبر یہ حدیث شروع کرتے ہیں, اپنے بعد خلیفوں کو بیان کرنا چاہتے ہیں, اصحاب شور مچاتے ہیں. یہ صحیح بخاری میں موجود ہے کہ اتنا شور مچا کہ آواز پیغمبر دب گئی اور میں سن نہ سکا کہ پیغمبر نے یہ جملہ کیوں کہا. پیغمبر عرض کرتے ہیں بارے الہ, یہ حال کرتے ہیں, میں اگر اعلان کروں گا نام علی لے کر کون سنے گا میری آواز کو. یہاں پہ خدا نے فرمایا واللہ یاسمک من النار, میرے رسول آپ اعلان کریے کوئی بھی بول نہیں سکے گا آپ کی بات کیا. یہی وجہ ہے کہ اتنے طولانی خطبے میں کسی نے کوئی آواز نہیں نکالی جب تک پیغمبر خطبہ دیتے. یہ اعجاز خداوند ہے. 140,000 سے زیادہ افراد موجود تھے, اعلان فرما رہے ہیں, فضائل علی ذکر کر رہے ہیں, 40 مرتبہ نام علی لیا اور 50 سے زیادہ صفات مولا علی کی ذکر کی, 12 اماموں کا 10 مرتبہ نام لیا اس خطبہ, امام زمانہ کا 4 مرتبہ اس میں گرامی لیا اور 20 صفات امام زمانہ ذکر کی. کیسے محدثین برداشت کر سکتے تھے اس خطبے کو اپنی کتابوں میں ذکر کر, نام علی موجود تھا اس وجہ سے برداشت نہیں کر سکتے تھے. یہ تیسرا حصہ اپنی گفتگو کا, آیت کو بیان کیا, یہ آیت مجھ پر کیسے نازل ہوئی, کیا حکم آیا, اس کو بیان کرنے کے بعد چوتھا حصہ جب آپ نے خطبے کا شروع کرتے ہیں نا, تو ایک مرتبہ لوگوں سے سوال کرتے ہیں, لوگوں بتاؤ اشرستو اولا بکم من انفسکم, کیا میں محمد تمہاری جانوں پہ تم سے زیادہ حق رکھتا ہوں یا نہیں رکھتا ہوں. سب نے بیا آواز دی بلا یا رسول اللہ, ہاں آپ کو ہماری ذاتوں پہ سب سے زیادہ حق حاصل ہے. بس یہ اعتراف لیا, علی سے فرمایا علی اوپر آ جاؤ, علی پیغمبر کے سامنے آ گئے. اس طرح سے علی کی بغلوں میں پیغمبر نے ہاتھ دیا اور بلند کر دیا, اتنا بلند کیا کہ علی کے پاؤں پاک پیغمبر کے زانوں کے برابر آ گئے اور بلند آواز سے کہا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا. یا علی اللہم وال من والا ہو وعاد من آدھا, خدایا اس سے محبت کرنا جو علی سے محبت کرے, اس سے دشمنی کرنا جو علی سے دشمنی کرے, اس کا ساتھ دینا جو علی کا ساتھ دے, اس کا ساتھ چھوڑنا جو علی کا ساتھ چھوڑ دے. یہ دو حصے ہیں اس حدیث کے, دونوں مسلمات میں سے. حافظ حاکم نشاپوری مستدرک میں کہتا ہے کہ حدیث کے دونوں حصے صحیح ہیں. ابن تیمیہ نے چونکہ دوسرے حصے کو کہا کذب محض و افتراء, پیغمبر نے نہیں فرمایا. جناب البانی ناصر الدین البانی کہتے ہیں کہ نہ, حدیث کے دونوں حصے صحیح ہیں, پیغمبر نے فرمائے ہیں. ابن تیمیہ کی عادت ہے سند دیکھے بغیر حدیث کی تضیف کرتا ہے,
उसने गलत तारीफ की है। पैगंबर ने दोनों हिस्से फरमाए। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी कहता है वह मतन हो मुतवातिर, ये हदीस का मतन मुतवातिर है, अतयक्कन अन्न रसूलल्लाह कहा, मुझे यकीन है कि पैगंबर ने यह फरमाया। दोनों हिस्से, ये दुआ इधर मुकम्मल हुई, उधर जिब्राइल नाजिल हुए। खुदा फरमाता है अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम अल इस्लाम दीना। ये आयत इस चौथे हिस्से में नाजिल होगी पैगंबर अकरम पे। इसके बाद 11 हिस्सों तक पैगंबर ने खुतबा दिया, बार बार मौला अली की फजीलतें जिक्र कर रहे, और फिर इरशाद फरमाया ये मैं कुरान जो छोड़े जा रहा हूं, इस कुरान को तुम्हारे लिए बयान नहीं करेगा मगर ये हस्ती जिसके हाथ को मैंने पकड़ा हुआ, मेरे बाद इस कुरान को यह बयान करेंगे। ये पूरा 11 फसले, और 8वीं फसल में जाकर के इमाम ज़माना का जिक्र, 20 सिफात मनाकिब इमाम ज़माना के बयान फरमाए हैं। खुतबा दे करके नीचे उतरे, अपना इमामा उतारा, अली के सर पे रखा। इस इमामे का नाम था सहाब, और जब तक पैगंबर जिंदा रहे इस वाक्य के बाद ये सहाब मौला अली के सर पे रहा है। और फिर अजीब बात है, इमामा रख के ना अली के सर पे, फरमाते अली जरा चंद कदम चल के जाओ ना, जब मौला अली चल के गए और फिर फरमाया अदबिर, अब चल के मेरी तरफ आओ। जब अली वापस आए तो कहते हैं अल अमाए मोती जान अल अरब, इमामे जो होते हैं ये अरबों के ताज हैं, अली बद्र में जो फरिश्ते मुझ पर नाजिल हुए थे इसी तरह इमामा बांधे हुए थे। अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, और फिर पाक पैगंबर ने इसी पे बस नहीं किया। खुतबे के दौरान इरशाद फरमाया मैं कहता जाऊंगा, तुम जबान से इकरार करते जाना, इन्ना सामिउन व राजून व मुनकादून व मुतीउन मिम्मा कुलता फी अमीर अल मुमिनीन अली इब्ने अबी तालिब, हम सुन रहे हैं, हमने कबूल किया है, हमने मान लिया है, हम इताअत करेंगे अली की इमामत। मैं ये बोल रहा हूं, पैगंबर फरमाते हैं मेरे साथ हर शख्स ये जुमला बोलेगा, और सब ने बयक जबान ये जुमला बोला। उसके बाद इरशाद फरमाया अब दो खेमे लगा दिए गए, एक खेमे में पैगंबर खुद बैठे, कहा कि पहले मेरी बयत करना, और उसके बाद दूसरा खेमा है अली का, वहां पर जाकर अली की बयत करना, लेकिन जब अली पे दाखिल होना तो अली को सलाम करना, अस्सलामु अलैका या अमीर अल मोमिनीन। और सब गए, और तारीख ने बाज अस्हाब की खुसूसियत के साथ वो लफ्ज भी जिक्र किए हैं कि जब दाखिल होकर के हजरत उमर ने कहा बखिन बखिन लका यबना अबी तालिब सिरता मौला कुल मोमिनन व मोमिनतन, अली मुबारक हो आप हर मोमिन मर्द और हर मोमिन औरत के मौला बन गए हैं। और इसमें यह नहीं है कि विलायत अमीराज से शुरू हुई ना, पैगंबर ने फरमाया मन कुंतो, कुंतो का मतलब है मैं हमेशा से मौला था तुम्हारा, जब से मैं मौला हूं तब से अली तुम्हारा मौला है। एक और फर्क है वली और मौला में, वली का मतलब है कबूलियत से मुतालिक, जो कबूल कर लेगा उसका वली है, जो कबूल ना करे उसका वली नहीं है। खुदा भी कुरान में कहता है कि जो मुझे वली मान लेते हैं मैं उनका वली हूं, जो नहीं मानते हैं शैतान उनका वली है। लिहाजा विलाया वली जो है वो मानेंगे तो कहलाएगा, मौला में ऐसी कोई कैद नहीं है, कोई माने या ना माने वो मौला है सबके लिए। लिहाजा बैअत हो गई, 3 दिन मुसलसल वहां पर बैठकर एक तपते सहरा में पाक पैगंबर, इसलिए कि तुम अली के दोस्त रहना, अली से मोहब्बत करना, इसलिए पैगंबर ने रोका था। फिर कहते हैं कि मौला के मानी तो वो नहीं है जो आप कहते हैं, हाकिम सरप्रस्त वो नहीं है मौला के मानी, मौला के मानी दोस्त के। पैगंबर ने फरमाया अली को दोस्त रखना, हालांकि मौला के जो मानी अरबी में भी जिक्र किया मुहिब है, वो मोहब्बत करने वाला होता है। पैगंबर ये थोड़ी कह रहे हैं कि अली तुमसे मोहब्बत करने वाले हैं, अगर मौला को आपके बकौल जो आप माना कहते हैं उसमें भी इस्तेमाल करें, वो महबूब के मानी में नहीं है, वो मुहिब के मानी में है। आप तो मुहिब के मानी में नहीं बयान करते, आप तो महबूब के मानी में बयान करते हैं। लिहाजा ये इतना मजबूती से पाक पैगंबर ने, हजरत उमर ने आके रसूल खुदा से कहा या रसूल अल्लाह
मेरी बगल में एक आदमी खड़ा हुआ था, बड़ा फजी खूबसूरत इंसान था। जब आप ऐलान कर रहे थे और इकरार ले रहे थे ना, तो उसने कहा कि पैगंबर ने अपने चचा के बेटे अली की विलायत को इतना मजबूत किया है कि इसे तोड़ा नहीं जा सकता। पाक पैगंबर ने फरमाया, जानते हो वो कौन था? वो जिब्राइल अमीन था जो खड़ा हुआ कह रहा था। इस तरह से खुदा चाहता था कि विलायत अली पहुंचाई जाए। पाक पैगंबर ने भी इंतहा कर दी, मजबूत करते करते, ताकि जर्रा बराबर भी किसी को शक को शुबा न रह सके। और उसके बाद ये काफिला वापस आ जाता है। जब मदीना पहुंचते हैं तो वाज़े है मदीना में वो वफद भी आ चुका था नजरान का, क्योंकि पाक पैगंबर ने खत भेजा था नजरान वालों को, सबको भेजे थे कि इस्लाम को कबूल करो, तो अगर कबूल कर लोगे तो तुम भी मुसलमानों के साथ शामिल हो जाओगे, जो हुकूक हैं वो सब हासिल हो जाएंगे, वरना जिजिया होगा, अगर जिजिया भी कबूल नहीं करोगे तो जम्मूगी। ये पैगाम सबको पहुंचा, इन्हें भी पहुंचा। इन्होंने आपस में बहुत ज्यादा मशवरे किए, गुफ्तगुएं की, अपनी किताबों में जो लिखा गया था वो सब पेश किया कि नबी के हवाले से पेशगोइयां तो हैं, हो सकता है ये वही नबी ना हो जिनके बारे में हमारी किताबों में पेशगोइयां मौजूद हैं। तो एक वफद इन्होंने बुजुर्गान का जो अपने सबसे बड़े थे, ये और उनमें से तीन उनके सरबरा थे, अबू हारसा उनका उसकुफ़ आज़म था, बड़ा जो आलिम था उनका अबू हारसा के नाम से, एक सैयद के नाम से अब्दुल मसीह उसका नाम था, और ये तीन अफराद एक साथ आखिर जो है, ये तीन अफराद उनके बुजुर्गान में से थे, और बाकी 60 अफराद ये कुल मिलाकर के वफद मदीना भेजा जाता है पैगंबर की खिदमत में कि जाए नबुव्वत के हवाले से, हजरत ईसा के हवाले से गुफ्तगू करें, अगर मुतमईन हो जाए तो कबूल कर लेंगे। ये आए, 3 दिन पाक पैगंबर के साथ ये गुफ्तगू करते रहे। आने का अंदाज भी बड़ा अजीब था, ये अपने पूरे जेवरात पहन के आए, जो इनके उलमा के लिबास में सोने के लगाए जाते हैं वो सब पहना हुआ। पाक पैगंबर की खिदमत में गए, हुजूर पाक ने रुख दूसरी तरफ फेर लिया। ये बाहर निकले कि किससे पूछें, दो सहाबी जिनसे इनके ताल्लुकात थे उनसे पूछा कि पैगंबर ने क्यों रुख फेरा है, हम पे क्यों तवज्जो नहीं फरमाई। उन्होंने कहा हमें नहीं पता है, आप अली से पूछें कि वजह क्या है पैगंबर ने ऐसा क्यों किया। अली को पता है, जब गए ना जाकर के मौला अली से पूछा तो आपने फरमाया ये जेवरात वगैरह उतारो और सादा लिबास में जाओ, कबूल कर लेंगे तुम्हें। वो सादा लिबास में आए पाक पैगंबर ने, आओ भगत की और वसूल किए, हदाया तोहफे जो लाए थे वो वसूल किए, और फिर उसके बाद गुफ्तगू। ये 3 दिन नमाज अपनी इबादत के लिए इन्होंने पैगंबर से इजाजत मांगी, आपकी मस्जिद में हम अपनी इबादत कर सकते हैं? आपने फरमाया करो इबादत। तो ये 3 दिन तक रहे, नहीं माने, पाक पैगंबर से ये बहस करते रहे कि हजरत ईसा अल्लाह का बेटा है, इसलिए कि उनका बाप कोई नहीं है। पाक पैगंबर ने मुख्तलिफ दलीलें दी मुख्तलिफ नबियों के, लेकिन ये कबूल नहीं कर रहे थे। खुदाबंद अजीम ने इसी आयत से पहले, ये 61 नंबर आयत है, कुल तआलु नदबना, ये 61 नंबर आयत है, इससे पहली वाली आयत में खुदा ने दलील दी है कि फमन हज्जक फी मिन बाद मा जाअक मिनल इल्म, ये आयत है 61 नंबर। इससे पहले 60 नंबर आयत है कि इन मसल ईसा इंदल्लाह का मसल आदम, ईसा की मिसाल खुदा के यहाँ आदम की मिसाल है, खलकहु मिन तुराबिन, आदम को मिट्टी से पैदा किया, सुम्मा काल लहु कुन फयकून, खुदा ने इरादा फरमाया कि वो जिंदा बन जाए और वो जिंदा बन गए। तुम कहते हो कि हजरत ईसा चूंकि बगैर बाप के पैदा हुए लिहाजा वो कैसे अल्लाह के बेटे ना हो, फरमाया आदम तो बगैर माँ और बाप के पैदा हुआ है, ईसा की तो भी माँ मौजूद थी, आदम की तो ना माँ है ना बाप। ये दलील भी उन्होंने कबूल नहीं की। जब ये दलील कबूल ना हुई तो पैगंबर को खुदा ने हुक्म दिया कि मेरे नबी आप इनसे मुबाहला करिए। ये वो आखिरी दलील है कि जिसके जरिए से खुदावंद अज़ीम फिर जो झूठा होता है, जो नाहक कहता है, उसे हलाक करता है, उस पर अजाब नाजिल करता है। इसका तरीकाकार भी है कि इब्तिदा में मुस्तहब है अगर मुबाहला रखा जाए तो 3 दिन रोजे रखें, कोशिश करें अपने आप को पाक साफ गुनाहों से तौबा करने के बाद सहरा में जाए, अपना दाया हाथ इस तरह उनके हाथ में दे करके, उनके हाथ को पकड़ करके खुदा से याद किया जाता है कि अगर ये झूठा दावा कर रहा है और बातिल बात कह रहा है तो खुदा अपना अजाब इस पे नाजिल फरमा। वो भी आगे से इसी तरह कहता है। तो ये मुबाहला है, ये होते रहे हैं, आइमा ने भी फरमाया है मुबाहले के लिए कि आप कर सकते हैं अपने मजहब के हवाले से, पैगंबर ने भी ये किया। ये वाक्य भी बेनजीर है, किसी नबी ने अपनी नबुव्वत साबित करने के लिए कभी मुबाहला नहीं किया। जैसे विलायत का ऐलान करने के लिए गदीर के अलावा कहीं और किसी नबी ने ऐसा फेल अंजाम नहीं दिया, यहां पे भी अपनी नबुव्वत साबित करने के लिए किसी नबी ने मुबाहला नहीं किया है। वजह क्या थी? पैगंबर ने इसलिए किया ताकि आले मोहम्मद का लोगों को पता चल सके
چونکہ بالکل بعین ہی وہی منظر جو آیا تطہیر میں گھر میں ہوا تھا, حدیث کے سامنے جو بیان کیا گیا ہے بعین ہی وہی منظر دہرایا گیا مباہلہ میں بھی تاکہ لوگ سب دیکھ لیں. اور یہی وجہ ہے کہ جب اعلان ہو گیا کہ کل ہم مباہلہ کریں گے, انہوں نے بھی عیسائیوں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے ہم کل مباہلہ کریں گے, پیغمبر نے فرمایا کہ ہم مباہلے میں کس کو لے کر کے آئیں گے. اب لفظ تو تین ہیں, تینوں لفظ جمع کے لفظ, تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم, ہم اپنے بیٹوں کو لائیں گے تم اپنے بیٹوں کو لاؤ, ونساءنا ونساءکم, ہم اپنی عورتوں کو لائیں گے تم اپنی عورتوں کو لائیں, وانفسنا وانفسکم, ہم اپنی جانوں کو لائیں گے تم اپنی جان کو لے کر کے آنا. یہ کہہ کر کے اب صبح کا وقت ہوا, سب منتظر ہیں کہ پیغمبر کسے ساتھ لے کر کے جاتے ہیں. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ صبح جب ہوئی فدعا علیاً وفاطمہ وحسناً وحسیناً, پاک پیغمبر نے ان تین ہستیوں کو بلایا, علی تھے حسن حسین تھے اور بی بی پاک تھی, ان کو بلایا, باہر تشریف لائے, اپنی چادر اوپر لے کر کے خدا سے عرض کیا, اللہم ہاؤلاء اہلی, خدایا آل محمد یہی ہستیاں ہیں جو میرے پاس موجود ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. اب یہ ساری جو مشہور کتابیں ہیں سب میں موجود, حتیٰ جناب حاکم نے معرفت علوم الحدیث ان کی کتاب ہے اس میں کہا تواترت الاخبار, یہ روایات متواتر ہیں کہ مباہلہ میں یہ پانچ ہستیاں گئی. مصنف ابن ابی شیبہ اس نے ذکر تو کیا ہے لیکن مولا علی کا نام بیچ میں سے نکال دیا ہے. بیہقی اس نے الحسن ایک کتاب ہے ان کی, اس میں مولا علی کا نام نہیں لکھا. ابن قیم جوزی یہ مشہور ہے ابن تیمیہ کا شاگرد تھا, اس نے بھی مولا علی کا نام نہیں ذکر کیا, جلال الافہام کے نام سے اس کی کتاب ہے. تو بعض نے اگرچہ کوشش کی ہے کہ مولا علی کا نام بیچ میں ہمیں نہ لینا پڑے, یہ کتنی بڑی دشمنی ہے علی کے ساتھ, لیکن چونکہ صحیح مسلم میں موجود تھا, حاکم نے مستدرک میں بھی کہہ دیا ہے, ایک جگہ اس نے بھی نام نہیں لیا لیکن ایک جگہ کہہ دیا, معرفت علوم الحدیث میں کہا کہ متواتر حدیث ہے کہ صرف یہی پانچ ہستیاں تھیں. خوبصورت بات جو کی ہے وہ زمخشری نے کشاف میں کہی ہے, اس نے کہا کہ یہ پانچ ہستیوں کو پیغمبر اس لیے لے کے گئے کہ جو رشتہ دار ہے نا وہ انسان کے دل کے ساتھ چپکے ہوئے ہوتے ہیں. اور پھر ایک جملے میں کہا ہے کہ لا شیء ادل على فضل اصحاب القصا, کہ یہ جو اصحاب القصا جن ہستیوں کو پیغمبر ساتھ لے گئے ہیں نا ان کی فضیلت سے بڑھ کے کوئی اور دلیل آیت مبالغہ کے علاوہ نہیں ملا. یا علی, یعنی یہ قبول کر رہے ہیں کہ یہ فضیلت ہے اصحاب القصا, یہ ہستیاں جن کو پیغمبر ساتھ لے جا رہے ہیں. میں نے عرض کیا ابتدا میں کہ ابن تیمیہ نے یہ کہہ کر کے اس کی اہمیت کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ نہیں وہ اس میں کیا فضیلت ہے, لوگ لے جاتے ہیں موبائلوں میں اپنے رشتہ داروں کو, لیکن خود آگے ماننے پہ مجبور ہو گیا کہ عباس ابن عبد المطلب اس لیے نہیں انہیں لے گئے چونکہ ان کا مقام اتنا نہیں تھا کہ پیغمبر کے ساتھ جا سکتے. عجیب ہے, اور پیغمبر نے کس انداز میں لے کر کے گئے, فاحتذن الحسین, امام حسین کو سینے سے لگائے ہوئے تھے, امام حسن کو انگلی سے لگائے ہوئے تھے, فاطمہ تمشی خلفہ, بی بی پاک پشت پیغمبر پہ تھی اور علی پشت فاطمہ پہ تھے. یہ عجیب ہے کہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام اس وقت آپ کی عمر مبارک 6 سال تھی, چھوٹے نہیں تھے, امام حسن امام حسین علیہ السلام 6 ماہ کا فرق ہے, امام حسن چل رہے ہیں ساتھ, سید الشہداء کی بھی چلنے کی عمر ہے لیکن پیغمبر نے حسین کو اپنے سینے سے لگایا ہوا تھا, حقانیت نبوت کو ثابت کر رہے ہیں. یہاں پہ دو چیزیں زمخشری کہتا ہے کہ ثابت ہوتی ہیں, ایک پیغمبر کا صدق دعویٰ ثابت ہوتا ہے کہ میرا دعویٰ نبوت سچا ہے, اور دوسرا اصحاب قضاء کی فضیلت ثابت ہوتی ہے کہ ان جیسا کوئی نہیں ہے ورنہ اور کو بھی لے جاتے, لفظوں میں گنجائش موجود تھی, چاہتے تو لے جاتے شامل کر لیتے, ازواج بھی موجود تھی انہیں بھی لے جاتے, پھوپھیاں موجود تھی انہیں لے جاتے, چچا موجود تھا انہیں لے جاتے, یہ سب نسبی رشتے دار سببی رشتے دار سب موجود تھے, لیکن پاک پیغمبر اگر صبح نکلتے ہیں تو صرف ان چار ہستیوں کو بلاتے ہیں, اگر اولاد کے لحاظ سے ایک بیٹے کو لے جاتے دوسرے کو نہ لے جاتے. یہ دنیا کو بتانا چاہتے تھے کہ بعد از محمد اگر رسالت و نبوت کو کوئی وارث ہے تو یہی چار ہستیاں ہیں جو میں ساتھ لے جاؤں, اور لے گئے تشریف لے گئے. اب بڑے کافر جو وہاں پہ یہودی
ईसाई सारे रह रहे थे मदीना में, वो भी बाहर निकल आए, मुसलमान सब के सब बाहर निकल आए मदीना के, कि देखे ये क्या मंजर पेश आता है। उधर 60 अफराद वो खड़े हैं जो मुबाहला करने के लिए आए थे, इधर देखा तो सिर्फ और सिर्फ ये 5 हस्तियां, पाक पैगंबर ने अपनी आवाज ऊपर उड़ाई हुई है और ये चल रहे हैं। अगरचे ये लिखा है बाज किताबों में, कशाफ ने भी लिखा है कि पैगंबर ने फरमाया इजा दाओ तो फअमिन, जब मैं दुआ करूं तो आप सब आमीन कहना, लेकिन कुरान का ये लफ्ज नहीं है। कुरान की आयत में गौर करना चाहिए ताकि मकाम अहले बैत पता चल सके। कुरान ने यह कहा कि हम आएंगे सुम्मा नबतहिल, हम मुबाहला करेंगे, ये नहीं कहा कि मैं मोहम्मद मुबाहला करूंगा, फरमाया नहीं, हम जो आ रहे हैं ना हम सब के सब इस मुबाहला में शरीक है। वो 4 हस्तियां जो है दुआ पे आमीन कहने के लिए नहीं आए थे सिर्फ और सिर्फ, दुआ पे आमीन तो बड़े बड़े मोमिन साहब मौजूद थे वो भी कर सकते थे, जनाबे अब्बास मौजूद थे वो भी कर सकते थे। दुआ पे आमीन कहने के लिए जरूरी नहीं है कि सिर्फ इन 4 हस्तियों को लाया जाए। यहां पे लफ्ज है आयत के सुम्मा नबतहिल, हम मुबाहला करेंगे। अगला भी जुमला अजीब है, फनजअल लानतल्लाहे अलल काज़िबीन, कि हम पांचों अल्लाह की लानत करार देंगे उन पर जो झूठ बोलने वाले। ये बहुत गौर तलब है कि आयत ने इस अंदाज में क्यों कहा है, ये नहीं कहा कि हम खुदा से दुआ करेंगे। लानत का मतलब है रहमत को रोक लेना, दुआ करना खुदावंद अजीम से कि अपनी रहमत को इनसे रोक ले, खुदा जब रहमत रोक लेगा हलाक हो जाएंगे, नाबूद हो जाएंगे। लेकिन ये नहीं कहा कि हम खुदा से अर्ज करेंगे कि तू इन पे लानत नाजिल फरमा, फरमाया ना, नजअल, हम खुद करार देंगे अल्लाह की लानत उन पे जो झूठे हैं। वरना लफ्ज होना चाहिए था फनत, हम दुआ करेंगे खुदा से कि अय यल अनहुम, उन पे लानत करें, उनसे अपनी रहमतों को रोक ले। ये कह सकते थे अगर वो मुराद होती कि सिर्फ आमीन कहना है, मैं दुआ करूंगा आपने आमीन, पैगंबर ने दुआ नहीं की है, पैगंबर ने तो कहा है आयत के ये लफ्ज हैं कि हम मुबाहला करेंगे और फिर हम लानत करार देंगे उन पर जो झूठे हैं। इसका मतलब है ये हस्तियां जो आ रही थी, खुदावंद अजीम ने अपनी रहमत का हक इनके इख्तियार में दे दिया था, जिस पे चाहे रहमत नाजिल करे, जिस पे चाहे रहमत खुदा को दे। आयत तो ये कह रही है, यही वजह है कि ये हस्तियां जब तशरीफ लाती हैं तो नसारा का जो सैयद था उसको फिर आजम, उसने कहा मुबाहला ना करना नसरानी हो। ये जनाब ने उसने ये जुमले नकल किए हैं कशाफ ने कि इन्नी ला अरा वुजूहन, मुबाहला ना करना इसलिए कि मैं ऐसे चेहरे देख रहा हूं, लौ सअलल्लाह युज़ीला हाज़ल जबल मिन मकानिही लअज़ालहू, ये हस्ती अगर खुदा से कहते कि इस पहाड़ को अपनी जगह से हटा दे, खुदा पहाड़ को भी हटा देगा। मुबाहला ना करना फतहलिकु ईसाईयो, हलाक हो जाओगे, आले मोहम्मद के मुकाबले में ना आना, हलाक हो जाओगे। और उन्होंने जब यह अर्ज किया कि हम मुबाहला नहीं करना चाहते, हम आप जो जिजिये के हवाले से फरमाते हमें कबूल है, पाक पैगंबर ने ये जुमले इरशाद फरमाए थे कि अगर ये मुबाहला को कबूल कर लेते और मैं इनके हक में ये मुबाहला कर देता तो जमीन पर कोई ईसाई बाकी न रहता, ये वादी आग से भर जाती, इस वादी में जो भी मौजूद है सब जल जाता। अजाब खुदा कद अदला अलैहिम, ये लफ्ज है पाक पैगंबर के, कि अजाब खुदा बिल्कुल मुंतजर था नाजिल होने, ये अगर कबूल कर लेते। आले मोहम्मद ये हस्तियां हैं जिनकी पहचान खुदा करवाना चाहता था, हक्कानियत को साबित करना चाहता था कि देखो या सादिक है या काज़िब है, इस कायनात में इंसान नबी सादिक है, नबी का साथ देने वाले सादिक है, न कि नबी के मुकाबले में आने वाले काज़िब है। यहां आज फैसला हो गया है कि सादिकीन अगर नबी के साथ इस कायनात में अगर कोई मौजूद है तो वो सिर्फ आले मोहम्मद है। ये दोनों वाकयात जो हुए हैं नाकाबिले इनकार बने हैं तारीख में, इनका कोई इनकार नहीं कर सका है, सब ने एतराफ किया है सिवाय उस शख्स के, इब्ने तैमिया ने कहा कि इसमें कोई फजीलत नहीं है, कुरान तो इसको फजीलत के तौर पे बयान कर रहा है। ये क्यों कहा कि नबतहिल, हम मुबाहला करेंगे, ये क्यों नहीं पैगंबर ने कहा कि मैं मुबाहला करूंगा, ये बयान करने के लिए। ये कहते हैं ना कि इसमें कोई दलील नहीं है, ना आले मोहम्मद की अफजलियत और शरफ पे दलील है, उनकी हक्कानियत पे दलील आयत मुबाहला,
क्योंकि इसमें नबतहिल कहा है, इस गौर करने की जरूरत है इस एक लफ्ज पे, नबतहिल हम मुबाहला करेंगे। मसला तो रिसालत का था, वो रिसालत पैगंबर को नहीं मान रहे थे, लेकिन यहां पे सारी हस्तियां कहती हैं कि हम मुबाहला करेंगे, तो जिसका मसला है वही मुबाहला में शामिल है। तो इसका मतलब है कि रिसालत नबुव्वत जैसे पैगंबर का मसला था, आले मोहम्मद का भी मसला था रिसालत नबुव्वत, क्योंकि इस रिसालत नबुव्वत की मुहाफजत आले मोहम्मद ने करनी है, और वही कर सकता है जो रिसालत को समझता हो, वरना जो रिसालत को नहीं समझता वो नहीं मुहाफजत रिसालत कर सकता। एक खूबसूरत बात है कि एक यहूदी आता है, आकर के दरबार खिलाफत में पेश होता है, कहता है मैं इस्लाम के हवाले से तहकीक करने आया हूं, आप मुझे कायल कर दे मैं मुसलमान हो जाऊं, मैं हूं हजरत हारून की औलाद में से, मैं आपसे गुफ्तगू करने आया हूं। ये हजरत उमर का दौर, वो अठे तशरीफ फरमा है, और उस यहूदी ने आकर के ये सवाल किया कि आप जानशीन रसूल हैं? उन्होंने कहा मैं जानशीन रसूल हूं। कहा कि मैंने अपनी जद की हजरत हारून की हाथ की लिखी हुई किताब है उसमें यह पढ़ा है कि जो नबी का जानशीन होता है ना वो जरूरी है, आलमुल उम्मा हो बे अम्रे ही व किताबे ही, नबी की नबुव्वत और रिसालत और किताब नबी को सबसे ज्यादा जानने वाला होना चाहिए। तुम ऐसे हो? एक मरतबा चुप हो गए, उन्होंने जब पूछा फिर दोबारा उसने इसरार किया, उसने कहा मैं तहकीक करने के लिए आया हूं, ये जवाब मुझे चाहिए, क्योंकि मैंने अपनी किताबों में पढ़ा है, मेरे जज ने यह लिखा है कि जो नबी का जानशीन होता है उसमें यह दो खसूसियतें होनी चाहिए, पूरी उम्मत में सबसे ज्यादा नबुव्वत और रिसालत को समझने वाला होना चाहिए और किताब नबी को भी सबसे ज्यादा जानने वाला होना चाहिए। आप ऐसे हैं? फरमाया नहीं मैं ऐसा नहीं। पूछा तो फिर कौन है? कहा अलैका बिज़ालिकल फतह। वो जो जवान बैठा है ना, अली बैठे थे मस्जिद के कोने में इबादत कर रहे थे, फरमाया वो जो जवान बैठा है ना, अगर ये पूछना चाहते हो तो उसके पास चले जाओ। नारा हायदरी या अली। उसने पूछा वो कौन है? कहा कि इन्नहु इब्नु अम्मी रसूल व ज़ौजुल बतूल व अबू ज़ुर्रियतिही। ये पैगंबर के चचा का बेटा है, पैगंबर की बेटी का शौहर है, और अजीब लफ्ज है, और पैगंबर के बेटों का बाप है। इन्नहु अली इब्न अबी तालिब। जाओ ये अली इब्न अबी तालिब है, जो पूछना चाहते हो इनसे सवाल कर लो। और यहूदी ने आकर के सलाम किया और कहा आपके बारे में ये कह रहे हैं कि अंत आलमुल उम्मा बे अम्र ही व किताबी। आपके बारे में ये कह रहे हैं कि आप इस उम्मत में सबसे ज्यादा रिसालत रसूल को भी जानते हैं और किताब रसूल को भी जानते हैं। क्या ऐसा है? फरमाया बिल्कुल ऐसा है। आप जो सवाल करना चाहो अली से पूछो। इसने एक कानून बता दिया, आगे सवालात हुए बात अलग है, इसने एक कानून बता दिया है कि यह तमाम नबियों में यह बात राइज रही है, लिखी रही है और मशहूर रही है कि नबी का जानशीन वही होता है जो नबुव्वत को भी समझता हो, किताब नबी को भी समझने वाला होना चाहिए, और मुबाहले में शामिल करके नबतहिल के लफ्ज में हमें बता दिया है कि उस वक्त उम्मत पैगंबर में अगर कोई नबुव्वत और किताब नबी को समझने वाले थे तो सिर्फ यही चार हस्तियां थी। नबुव्वत इस्लाम, ये मुबाहला जो है ये इस्लाम की सदाकत, नबुव्वत की सदाकत और आले मोहम्मद की अफजलियत और शरफ की दलील है, सबसे बड़ी दलील है, और ये दोनों दलीलें ऐसी हैं गदीर और मुबाहला जिसका कोई इनकार नहीं कर सकता। खुदावंदा सदका मोहम्मद व आले मोहम्मद, हमारे दिलों में मारिफत विलायत आले मोहम्मद में इजाफा फरमा। खुदावंदा सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद इस जम पे अपनी रहमतों बरकतों को नाजिल फरमा, इस घर पे अपनी रहमतें बरकतें नाजिल फरमा। खुदावंदा हाजरीन इन दिनों की इस सआदत की सदके बारे इला इन हाजरीन के तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा। खुदावंदा सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद हमारे मौला आका के ज़ुहूर में ताजील फरमा, उनके कल्ब मुकद्दस